देखिए आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे जो मेरा लेनोवो का कीबोर्ड है, इसका मैंने बैक स्पेस निकाल दिया है। ये आप देख पा रहे हैं बैक स्पेस यहाँ से निकाल दिया है। ये पेन की मदद से मैंने निकाल दिया बैक स्पेस। अगर आपको वो नहीं पता कैसे निकाल सकते हैं तो बताइएगा, मैं बता दूंगा। ये आप देख सकते हैं लेनोवो का मेरा कीबोर्ड है और इसका मॉडल नंबर अगर बात करें तो मॉडल नंबर K4802 है। ठीक है, यहाँ पे चलिए इसी से टाइपिंग करके दिखाते हैं आपको mytyping.com पे। आइए देखते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं क्रोम में। मेरी typing.com मैंने खोल लिया और ये देख लीजिए ऑफिशियल वेबसाइट है इसकी। और जिन लोगों को यहाँ पे टाइप करने में दिक्कत आ रही तो उनको यहाँ पे गूगल में सिंपली सर्च कर सकते हैं। तो चलते हैं गूगल में सर्च लिखिए मेरी टाइपिंग, जैसे देख लीजिए स्क्रीन पे मेरी टाइपिंग। तुरंत सर्च करेंगे, यहाँ पे जो पहला वाला लिंक आएगा मेरी टाइपिंग चेक योर टाइपिंग स्पीड इन हिंदी एंड इंग्लिश, यहीं पे क्लिक कर दिए और यहाँ पे मेन होम पेज आ जाता है। होम पेज पे बात करें तो होम पेज पे आपको कुछ चीज़ें मिल जाती है। न्यू एग्ज़ाम मोड विद टाइपिंग साउंड, ये जो रेड में लिखा हुआ है इसके बारे में देखेंगे। यहाँ पे देख लीजिए पूरा इंग्लिश टाइपिंग एग्ज़ाम, हिंदी टाइपिंग और कुर्त एग्ज़ाम के बारे में यहाँ दिया गया है। और साथ में ये वॉइस जो है वॉइस ऑडियो यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो उस पर क्लिक करके आप टाइपिंग शुरू कर सकते हैं। जैसे प्ले करेंगे वॉइस रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगी, मतलब कि वॉइस जो खड़खड़ाहट की आवाज़ है वो यहाँ पे एक्चुअली अगर जो हम उसको इसमें सम्मिलित करते तो हो सकता कॉपीराइट आ जाता है, इसलिए मैं उसकी आवाज़ को यहाँ पे सम्मिलित नहीं कर रहा हूँ। आप यहाँ पे जाएंगे तो आप देख पाएंगे कि कैसे वहाँ पे है। और यहाँ पे देख लीजिए ये जो करेक्टर CPM यहाँ पे दिखाएगा, वर्ड पर मिनट और टाइम लेफ्ट, इतनी चीज़ें वहाँ आयोग की वेबसाइट पे भी दिखाई देंगी, आयोग के सॉफ्टवेयर पे। और यहाँ पे जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो 5 मिनट 24 सेकंड का यहाँ पे है। और यहाँ पे देख लीजिए ये जो डायरेक्ट एयर मीन्स ग्रीन सिटी, इसके बारे में टाइपिंग करके हम आपको दिखाएंगे। अभी इसी वीडियो में टाइपिंग करके दिखाएंगे कि कैसे टाइपिंग कर रहे हैं और कितनी एक्यूरेसी के साथ जो स्पीड अच्छी आ रही है। हालांकि बैक स्पेस मेरे में नहीं है, फिर भी मैं एक्यूरेसी मेंटेन करने की कोशिश करूंगा और बैक स्पेस का यूज़ करूंगा लास्ट वाली उंगली से। हालांकि थोड़ा टाइम लग सकता है उससे ज़्यादा, मगर बटन मैंने निकाल दिया था इसलिए थोड़ी दिक्कत है। अब लगाएंगे तो टाइम लगेगा, इससे अच्छा ऐसे ही हम टाइपिंग करके दिखा देते हैं। अब यहाँ पे देख लीजिए टाइपिंग क्वेरी से संबंधित हाउ टू यूज दिस वेबसाइट, व्हाई रैंडम वर्ड्स टाइपिंग इज़ बेटर देन पैराग्राफिंग टाइपिंग। पैराग्राफ से जो रैंडम वर्ड टाइपिंग अच्छा है, क्यों अच्छा है इसके बारे में यहाँ पे दिया गया, मगर ये अभी पेज खुल नहीं रहा है, कोई दिक्कत है। हाउ टू इंक्रीज योर टाइपिंग स्पीड के बारे में देख लीजिए, सब चीज़ यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। और यहाँ रैंडम वर्ड टाइपिंग टेस्ट के बारे में देख लीजिए, यहाँ पे इंग्लिश, हिंदी और कुर्द सब चीज़ें मिल जाती हैं। ठीक है, तो पैराग्राफ टाइपिंग आपको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है जो है, मगर आपको वो रैंडम वर्ड ही टाइप करने हैं। ठीक है, और कॉन्टेक्ट अस पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे वहाँ से कांटेक्ट भी कर सकते हैं। और ये मैं बता दूं आपकी वेबसाइट जो है मेरी टाइपिंग, ये टाइपिंग वाला की ही वेबसाइट है। ये देख ले पैराग्राफ का है, तो पैराग्राफ में थोड़ी दिक्कत हो रही है। पैराग्राफ जैसा इसमें दिखा रहा है ऐसा नहीं आयोग में आता है, तो आप वहीं पे टाइपिंग कीजिए। रैंडम वर्ड में पैराग्राफ पे टाइपिंग ना करें। ठीक है, जो वहाँ पे ज़रूरत है, जो एग्ज़ाम में देखा जाएगा उसके लिए यहाँ पे सही है, और आप पैराग्राफ के चक्कर में ना पड़ें। यहाँ पे मैं टाइपिंग करके दिखा देता हूँ, हालांकि मैं बात भी कर रहा हूँ आपसे और टाइपिंग भी कर रहा हूँ, तो इसमें स्पीड मेरी 30 से कम ही आएगी समथिंग। आराम से टाइपिंग कर रहा हूँ और देख लीजिए टाइपिंग अभी कंप्लीट हो जाएगी। 1 मिनट की केवल टाइपिंग मैंने लगाई है, इसके बाद 5 मिनट की भी टाइपिंग करके हम दिखाने वाले हैं। यहाँ पे अभी देख लीजिएगा, अभी मेरी 32 वर्ड 30 वर्ड पर मिनट चल रही है। एक वर्ड गलत हो गया इसलिए मेरी कम हो गई, 29 हो गई।
ये देख लीजिए मैं बैक कर दिया, 2 वर्डों को मैंने बैक कर दिया और इसी तरह से बैक स्पेस यूज़ करने का योग में आपको मिलेगा। ठीक है, तो एक एक वर्ड में मुझे ज़्यादा टाइम लग जा रहा है, इसलिए स्पीड कम हो जाएगी। देख लीजिए 23 स्पीड हो गई, अगर वैसे ही चलती रहती तो स्पीड 40 तक पहुंच जाती। हालांकि मैं बैक स्पेस यूज़ कर रहा हूँ और बैक स्पेस वाला बटन मेरे कीबोर्ड में निकला हुआ है और लास्ट वाली उंगली से मैं कर दे रहा हूँ, तो इसलिए थोड़ा जो है दिक्कत हो रही है, मगर कोई घबराने वाली बात नहीं, क्योंकि मैंने टाइपिंग करने के लिए केवल दिखाया है आपको। और अभी मैं उसको भी दिखा देता हूँ 5 मिनट की टाइपिंग के बारे में। ठीक, वहाँ पे भी देख लीजिएगा। और आपको मैं जो रेड बटन पे वहाँ पे था जिसमें आपको रिकॉर्डिंग मिलती है, उससे आप आराम से ऑन करके टाइपिंग दे सकते हैं, जिससे आपको एग्ज़ाम हॉल वाला लुक मिलने वाला है। यहाँ पे देख लीजिए मैं इंग्लिश मॉडरेट लेवल का सिलेक्ट करके 5 मिनट का पैराग्राफ सिलेक्ट किया हूँ। आप देख लीजिए मैं टाइपिंग करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे करेक्टेड CPM दिखाएगा, वर्ड पर मिनट दिखाएगा, टाइम लेफ्ट दिखाएगा, 300 सेकेंड यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, मतलब कि 5 मिनट यहाँ पे हैं। और चलिए तो बिना देर किए टाइपिंग शुरू करते हैं और दिखाते हैं यहाँ पे कि कितनी टाइपिंग जाने वाली है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि टाइपिंग वाला जो है वो मेरी typing.com दोनों एक ही की स्वामित्व वाली कंपनियाँ हैं। तो टाइपिंग वाला भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, उसमें भी जो है, हालांकि जिस हिसाब से यहाँ पे देखिए मैं लिखता हूँ तो वाइट हो जाता जो लिख जाता है, और जो गलत होता है वो रेड हो जाता है। तो इस हिसाब से टाइपिंग वाला पे देखने को नहीं मिलेगा, यहाँ पे आपको ये चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। इसी तरह आयोग की जो ऑफिशियल वेबसाइट है या फिर ऑफिशियल जो सॉफ्टवेयर है, वहाँ पे इसी तरीके से टाइपिंग देने को मिलेगी। आप देख लीजिए 39 वर्ड पर मिनट यहाँ पे देखने को मिल जा रही है, क्योंकि अभी तक मिस्टेक नहीं हुई मुझसे एक को। और मिस्टेक ये देखिए 2 मिस्टेक होगी, इनको मैंने मिटाया, मतलब कि दो लेटर मैंने मिटाए, तो उसका मतलब टाइम ज़्यादा लग जाता है मिटाने में। तो मेरा सुझाव यही रहेगा कि सावधानी से आराम टाइपिंग करें, जिससे आपकी एक्यूरेसी भी अच्छी रहे और बैक स्पेस का कम से कम यूज़ करना पड़े। स्लो टाइपिंग करेंगे तब भी आपके जो देखिए आई मिटाने में मुझे 1 सेकंड लग गया पूरा, और 1 सेकंड में मैं एक वर्ड लिख सकता था। ठीक है, तो इसलिए थोड़ा आप ध्यान रखिएगा कि बैक स्पेस का यूज़ कम करें। अभी 37 है, लगभग 35-36 के आसपास यहाँ पे मेरी स्पीड आने वाली है, और इतनी आएगी क्योंकि आराम से टाइपिंग कर रहा हूँ मैं। और अगर थोड़ा स्पीड में टाइपिंग करते हैं तो 40-45 से के आसपास यहाँ पे टाइपिंग स्पीड आ जाती है, मैंने जो भी अनुभव किया है। और मेरा भी यहाँ पे जो एक्सपीरियंस रहा है, बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। देखिए सेल्फ का गड़बड़ हो गया है, और क्योंकि सेल्फ में 2 गलतियाँ हुई हैं, और इसमें देख लीजिए कंप्रेहेंसिव में एक गलती हुई थी, इसको मैंने बैक स्पेस दबा के सही कर दिया है। इन्वायरमेंट में बिल्कुल अच्छा हुआ है, और यहाँ पे ऑप्टिकल्स में एक गलती हो रही है, मगर उसको मैंने बैक स्पेस करके सही कर लिया। और ओरिजिनल में गलत हो गया, मैंने स्पेस दबा दिया और उसको ऐसे ही छोड़ दिया है, तो ये मिस्टेक देखने को मिल जाएगी। बाकी तो सही चल रहा है, टाइपिंग स्पीड अच्छी चल रही है। 35 थी, अभी फिर 36 हो गई है। और आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपकी स्पीड 40 के ऊपर ही जाएगी। अभी आपको पता है कि कंप्यूटर ऑपरेटर की जो टाइपिंग हुई उसमें 40 वर्ड पर मिनट इंग्लिश की मांगा था, तो उतनी तो आपको बनानी पड़ेगी। देख लीजिए टाइपिंग वाला में भी गड़बड़ी हो गई, तो इसलिए मैंने छोड़ दिया उसको, क्योंकि जितना देर बैक स्पेस दबाने में लगता है उससे ज़्यादा हम एक वर्ड टाइप कर लेंगे, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना उसको जो है छोड़ दिया जाए। तो इसीलिए एक्यूरेसी बनाना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए मैंने बैक स्पेस भी अपने कीबोर्ड से निकाल दिया है।
और बहुत अच्छा इफ़ेक्ट पड़ता है। कीबोर्ड से बैक स्पेस नहीं होता है तो आपको ये लगता है कि आप बैक स्पेस यूज़ नहीं कर पाएंगे, तो इससे आपकी एक्यूरेसी करने में जो है मदद मिलती है। एक्यूरेसी का ही पूरा खेल है। अगर आप एक्यूरेसी अच्छी से मेंटेन कर लेते हैं तो मुझे नहीं लगता कि आप टाइपिंग स्पीड बढ़ाने में कामयाब नहीं हो पाएंगे। 100% कामयाब होंगे और टाइपिंग स्पीड आपकी बहुत ही अच्छी होने वाली है। यहाँ पे लोडिंग में ये गलत हुआ था, फिर मैंने शुरू कर दिया, सही कर दिया। अभी ये वीडियो थोड़ा लंबा ज़रूर हो जाएगा, लगभग 20-22 मिनट का वीडियो हो जाएगा और इसमें हम बहुत सी इम्पोर्टेंट बातें डिस्कस करने वाले हैं जो परीक्षा में सम्मिलित होने से पहले आपको पता होनी ही चाहिए। नहीं तो एग्ज़ाम हॉल में अगर कोई दिक्कत होती है तो वो फिर बहुत बड़ी परेशानी हो जाती है, क्योंकि सिलेक्शन एक हमारी लाइफ के लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगर कहीं ना कहीं फाइनेंशियल रूप से हम मजबूर नहीं हैं तो आगे बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ जाता है। और इसलिए फाइनेंशियल मजबूत होने के लिए गवर्नमेंट जॉब ग्रुप सी की ही क्यों ना हो मगर बहुत ज़रूरी होती है। तो आप ये समझ के जाइएगा टाइपिंग देने कि आप फतेह करके आएंगे। और मेरा मानना है कि अगर आप इस टाइपिंग वाला और मेरी टाइपिंग.com पे प्रैक्टिस करेंगे तो 100% सफल होंगे। देख लीजिए स्पीड कितनी आई है, 180 CPM आई है, मतलब करेक्टर पर मिनट। टोटल 36 वर्ड पर मिनट यहाँ देखने को मिल जाएगी। तो टोटल जो वर्ड हैं 101 वर्ड्स यहाँ देखने को मिलेंगे। 4 मिस्टेक हुई हैं, 183 CPM यहाँ हुआ है और 101 वर्ड टोटल हुए हैं। ठीक है, तो और यहाँ इसलिए 5 लेटर का एक वर्ड माना जाता है, इसलिए 36 आई है, नहीं तो और कम आती, क्योंकि 101 वर्ड ही हुआ है। तो आप समझ सकते हैं 20 वर्ड पर मिनट यहाँ पे टाइपिंग आई है। ठीक है, मैंने आराम से टाइपिंग की इसलिए इतनी आई है। जब सही से टाइपिंग करेंगे तो आप ये 101 की जगह पे 200 वर्ड आ जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। टाइपिंग प्रैक्टिस करते रहें, क्योंकि हम बोल भी रहे हैं और वीडियो भी बना रहे हैं, इसलिए थोड़ा दिक्कत हो रही है। ठीक है, और मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे जो मिस्टेक दिख रही, 4 मिस्टेक दिख रही जो हमने आपको दिखाई थी। सेल्फ में मिस्टेक आई है और ये जो सेल्फ का मैंने सेफ लिख दिया है, ओरिजिनल का पी लिख दिया है। ठीक है, और इस पे डॉट का मैंने एल लिख दिया है और टाइपिंग वाला का टाइपिंग क्यों लिख दिया है। तो ये जो है दिक्कत आ रही है, 4 मिस्टेक हुई हैं। बहुत मैंने बैक स्पेस का यूज़ किया इसलिए इतनी का जो है कम आई हैं। हालांकि बैक स्पेस कम यूज़ करना चाहिए और तब इतनी बैक स्पेस बिना यूज़ किए 3-4 गलतियां होनी चाहिए, तब तो सही है। तो ये चीज़ें ध्यान में रख लीजिएगा और आगे देखते हैं कुछ और ज़रूरी बातें। यहाँ पे जो ओरिजिनल में मैंने पी लिख के स्पेस दे दिया था वही है। ठीक है, ये आप देख सकते हैं पूरा जो रिज़ल्ट है। इसी तरीके से आयोग का भी रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। 180 टोटल CPM में वहाँ दिखाएगा और साथ में वर्ड पर मिनट कितने हुआ ये सब दिखाने वाला है वहाँ पे। तो आपको कोई घबराने की ज़रूरत नहीं, बिल्कुल इसी तरीके से सॉफ्टवेयर मिलेगा। तो आपका जाना पहचाना सॉफ्टवेयर होगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं वहाँ पे होगी और आराम से आप क्वालिफाई कर लेंगे। ठीक है, और जो टाइपिंग वाला वेबसाइट है उसके बारे में जो हम आपको बताना चाहेंगे, टाइपिंग वाला देख लेते हैं, थोड़ा सर्च करते हैं टाइपिंग वाला। ये टाइपिंग वाला आ गई है, इसमें देख लीजिए पैराग्राफ किस तरीके का है। ये पैराग्राफ आप देख सकते हैं किस तरीके से है। तो इसमें जो है हाईलाइट एक लेटर नहीं होता है, इसमें पूरा वर्ड हाईलाइट होता है। जबकि मेरी टाइपिंग में ये ऊपर देख सकते हैं आप, मेरी टाइपिंग.com का यहाँ पे
ये एडवर्टाइजमेंट भी दे रहे हैं कि इस पे जाके आप UPTPLSC जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग का अनुभव ले सकते हैं। बिल्कुल वैसा ही सॉफ्टवेयर है, ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए, जो मैं आ चुका हूँ मेन होम पेज पे। यहाँ पे 1 मिनट का आपको टाइपिंग का मिल जाता है, 1 मिनट का, ठीक है, ये देख लीजिए। और 1 मिनट का होम पेज पे मिल जाता है। बाकी आप यहाँ पे पैराग्राफ टाइपिंग टेस्ट पे भी देख सकते हैं। पैराग्राफ टाइपिंग का मैं एडवाइस नहीं देता हूँ, क्योंकि पैराग्राफ यहाँ पे बहुत छोटे लेटर हैं, आपको दिक्कत हो सकती है, कोई ख़ास स्पीड नहीं आएगी, तो इसलिए परेशान मत होइए। और रैंडम वर्ड टाइप कीजिए जो ज़रूरी होते हैं। ये देख लीजिए, यूज जैसे मैंने लिखा है, अब इसको बैक स्पेस दबा के मैंने जी लिख दिया है। जी गलत है, इसलिए रेड वहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। अब अगर पूरा स्पेस दबा देंगे तो पूरा वर्ड जो है एरर शो कर देगा, मतलब रेड में शो कर देगा। इस हिसाब से होता है। और आप चाहें तो पुराना भी जो वर्ड लिखे हैं उसको भी मिटा सकते हैं। जैसा मैंने पिछली टाइपिंग में हमने दिखाया था, इसी वीडियो में जो 5 मिनट की टाइपिंग की थी, उसमें मैंने बैक स्पेस यूज करके भी दिखाया था, ठीक है। यहाँ पे JR टाइपिंग की हम बात करें तो JR टाइपिंग में देख लीजिए, ज़्यादा पैराग्राफ टाइप करने का अगर आप चाहते हैं तो JR टाइपिंग में टाइप कर सकते हैं। और बढ़िया सॉफ्टवेयर है, सोनी टाइपिंग ट्यूटर से अच्छा सॉफ्टवेयर है, यहाँ पे देखने को मिलेगा ये। और इंग्लिश और मंगल सभी यहाँ पे मिल जाएंगे। हिंदी जो सेलेक्ट करेंगे तो कर्तदेव आएगा, मंगल सेलेक्ट करेंगे तो इंस्क्रिप्ट, रेमिंटन गेल, रेमिंटन CBI, मराठी, अकरूती सब होंगे यहाँ पे। और 2 मिनट, 3 मिनट, 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट, 30 मिनट के यहाँ पे आपको टाइपिंग के टाइम मिल जाते हैं, टाइम स्लॉट। तो आप अगर जो आपकी टाइपिंग स्पीड कम है और टाइपिंग बढ़ाना चाहते हैं, तो कुछ लोग कहते हैं कि 5 मिनट का ही टाइपिंग करें, मगर मेरा सुझाव ये है आप 30 मिनट कम से कम टाइपिंग करें लगातार, कांस्टेंट होके, और बिल्कुल एक मन को एकत्रित करके बिल्कुल उसी में पैराग्राफ में डूब जाकर ही टाइपिंग करें, जिससे आपके अभी आप अगर कुछ और सोचते हैं और पैराग्राफ टाइप कर रहे हैं तो आप चाहे जितनी देर का करें तो कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होने वाला। आप बिल्कुल उसी में समाहित हो जाइए, जो आप टाइपिंग कर रहे हैं उसी को देखते हुए 30 मिनट की टाइपिंग करनी है और कांस्टेंट हो के टाइपिंग करनी है, तो आपकी स्पीड सरतिया बढ़ेगी। यहाँ पे हम आ चुके हैं अपने टाइपिंग मेरी typing.com पे। यहाँ पे देख सकते हैं कि ईजी, मॉडरेट और टफ लेवल का यहाँ देखने को मिल जाता है। तो मेरा सलाह यही है कि टफ लेवल का आप प्रैक्टिस ना करें, मॉडरेट लेवल की प्रैक्टिस करें। हालांकि टफ लेवल में थोड़ा बड़े वर्ड आते हैं और मॉडरेट लेवल में को ज़्यादा बड़े वर्ड नहीं आते हैं, जैसे मोमेंट और कॉम्प्राइजिंग, ये सब मॉडरेट में भी देखने को मिल जाएंगे। टाइपिंग वाला ये सब वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। वहाँ छोटे वर्ड थोड़ा ज़्यादा होते हैं, बड़े वर्ड थोड़ा कम होते हैं। और यहाँ पे JR टाइपिंग में बात करें तो बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज यहाँ देखने को मिल जाती हैं। और हिंदी के लिए यहाँ पे टाइपिंग करने के लिए बहुत बढ़िया और बेस्ट सॉफ्टवेयर देखने को मिलेगा ये। तो मेरा सुझाव यही है कि आप इसी सॉफ्टवेयर का सहारा लें और मेरी टाइपिंग वाला और JR टाइपिंग ट्यूटर 3 का ही सहारा लें। इसी से ये आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाएगा। अब यहाँ पे अगर बात करें तो न्यू एग्ज़ाम मोड में टाइपिंग साउंड की बात करें तो वहाँ पे आपको पता है कि मैंने आपको बताया है कि इसको आप जिससे आप JR टाइपिंग में टाइपिंग कर रहे हैं और आप ये अनुभव लेना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके 3 डॉट पे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड वाला ऑप्शन है, डाउनलोड करके इसको आप प्ले करके आप आराम से टाइपिंग कीजिए और ये आपको अनुभव देगा एग्ज़ाम हॉल का, ठीक है। जैसे इसको प्ले कर लिए और JR टाइपिंग शुरू कर दिए। ये typingtest.com और इंडिया टाइपिंग ये सब हमारे वेबसाइट हैं, इस पर हम
टाइपिंग के लिए प्रैक्टिस करते हैं। और सबसे अच्छा मुझे टाइपिंग वाला और मेरी typing.com ही लगे। तो इन पे आप प्रैक्टिस करें, आपको निश्चित ही सफलता मिलने वाली है। और कुछ लोगों के सवाल रहते हैं हमारे यहाँ टाइपिंग से संबंधित, तो जो भी आपके सवाल हैं तो हमारा यूट्यूब चैनल आपके सवालों के लिए ही बना है। अगर आपका कोई भी सवाल रह जाता है, हालांकि मैंने इस वीडियो में ज़्यादा लंबा वीडियो ज़रूर हो गया, मैंने सब चीज़ें यहाँ पे कवर की है और ज़्यादातर चीज़ें यहाँ पे मैंने कवर कर ली हैं जो मेरी typing.com वेबसाइट है इससे संबंधित। तो मुझे नहीं लगता कि कोई और आपका सवाल वहीं पे रह जाएगा। और इसके अलावा कोई और क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे कॉन्टेक्ट अस आप देख पा रहे हैं मेरी टाइपिंग में, तो इस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट वेबसाइट से भी कांटेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे आप साफ देख सकते हैं कि बेस्ट टाइपिंग वेबसाइट फॉर UPSSC SSC एंड अदर स्टेट एंड नेशनल लेवल एग्ज़ाम, तो यहाँ पे लिखा गया है। तो और अच्छा ट्रस्टेड ये वेबसाइट आपको देखने को मिलेगी। कुछ लोग मुझे मैसेज कर रहे थे कि टाइपिंग वाला पे पैराग्राफ नहीं बढ़ रहा है, तो उसके लिए परेशान मत होइए, वो आराम से करिए, हो जाएगा। कभी कभी इंटरनेट की प्रॉब्लम होती है इसलिए पैराग्राफ की दिक्कत हो जाती है, बाकी ऐसी कोई दिक्कत है नहीं। आप आराम से टाइपिंग कीजिए, टाइपिंग निकल जाएगी। और प्रैक्टिस करते रहिए। 8-10 घंटे लोग कह रहे हैं, मगर मैं कहता हूँ अगर 5 घंटे भी आप टाइपिंग दे देते हैं तो आपके टाइपिंग कोई नहीं रोक सकता। टाइपिंग 100% आपकी निकलेगी और आप फतेह करके ही आएंगे। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं, लाइक करना ना भूलें और लोगों को शेयर करें, और जिससे मेरी टाइपिंग जो वेबसाइट है इसके बारे में लोगों को जानकारी मिल सके और एग्ज़ाम में क्वालिफाई करने के लिए उनको अलग अलग वेबसाइट का सहारा ना लेना पड़े और अलग अलग भटकना ना पड़े, क्योंकि अच्छी वेबसाइट है तो इसका लोगों को जानकारी होनी चाहिए। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। टाइपिंग करते रहिए, बेस्ट ऑफ लक।